नमस्कार दोस्तों, आज फिर मैं आप लोगों के लिए आया हूँ जड़ी बूटी की दुनिया में। तो आज का टॉपिक है तुलसी का उपयोग। तुलसी से आप बहुत सारे बीमारियों का इलाज कर सकते हैं, जैसे सर्दी खांसी, बुखार, अनिद्रा, माइग्रेन, चिंता या टेंशन कह सकते हैं उसको। आप इसका उपयोग आप त्वचा रोग में भी उपयोग कर सकते हैं। आज जैसा का वातावरण है उस हिसाब से ये तुलसी का उपयोग बहुत ही कारगर साबित होगा। बच्चों एवं बूढ़ों का या जवानों का सर्दी खांसी अगर नहीं जा रहा है तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। आप इसका उपयोग पत्तियों का रस 1 चम्मच और आधा चम्मच मधु का रस, आप दोनों मिलाकर आप सुबह शाम इसको ले सकते हैं। कितनों ही पुराना आपका खांसी हो, कफ जम गया हो, कफ को ये बाहर कर देगा, आपका शरीर को तंदुरुस्त बनाएगा। आप इसका उपयोग बीज का भी कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोरी है, मर्दाना शक्ति का कमज़ोरी है, तो आप इसका बीज का उपयोग कर सकते हैं। जैसे 100 ग्राम बीज में 100 ग्राम मिश्री को बराबर मात्रा में मिलाकर पीस कर रख लें। आप उसका दोनों मिश्रण को 1 चम्मच सुबह शाम दूध के साथ आप ले सकते हैं, जिससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आपका इम्यूनिटी पावर बढ़ जाएगा, आप तंदुरुस्त हो जाएंगे। आप इसका उपयोग और से बीमारी में भी उपयोग कर सकते हैं। चर्म रोग में भी बहुत ही कारगर साबित हुआ है। नमस्कार।